क्या हो अगर मेरे बिलीफ सिस्टम्स जिन पर मुझे विश्वास है वो मेरे हैं ही नहीं, वो मुझे विरासत में मिली हो? क्या हो अगर मैं अपने पूर्वजों का दर्द अनजाने में धो रही हूं? क्या हो अगर मेरे अनजानी प्रतिक्रियाएं मेरे जीवन के प्रवाह को रोक रही हो? क्या हो अगर मेरी जागरूकता मेरी 7 पीढ़ियों को ठीक कर सके? क्या हो अगर मैंने अपने माता पिता के दर्द को अपने अंदर समेट लिया हो और मुझे ज्ञात ही नहीं? क्या हो अगर जीवित रहने के लिए मैंने अपनी भावनाओं को दबा दिया हो? क्या हो अगर मेरे बचपन का दर्द आज भी मेरे अंदर जीवित है?